नज़लावी कैफियत जिसमें बलगम का अखराज सब्ज़ कलर का पाया जा रहा हो और मरीज़ को खांसी करते हुए काफ़ी ज़्यादा गले में दर्द की कैफियत या दुखन की कैफियत फ़ील हो और मरीज़ के गले का कलर ऐसा हो जाए कि या तो काफ़ी ज़्यादा सुर्ख हो या बैंगन की तरह जो पर्पल कलर होता है या उसी तरह का तेज़ नीला कलर होता है, गले में उस तरह का कलर पाया जा रहा हो सोजिश के बायस, तो नाइट्रम आर्सेनिकम होम्योपैथिक मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा सूटेबल रहती है। इस कंडीशन के लिए इस मेडिसिन को 30 पोटेंसी के अंदर आपने 3 टाइम अप्लाई करना होगा। 1 कप पानी में इसके 5 ड्रॉप डालकर खाने से पहले आपने इस्तेमाल करने होंगे।